रहीम, हजारों करोड़ों दरूद उस ज़ात अक़दस पर जिसके ज़रिए, जिसकी वजह से इस तख्लीक जो है जी, इस कायनात को तख्लीक किया गया। मैं इस वक्त मौजूद हूँ बैनी नूर मोहम्मद, तहसील मिंचनाबाद, ज़िला बहावल नगर। सबसे पहले तो मेरे पास वो अल्फाज नहीं है जो मैं इस्तेमाल कर सकूँ। 14 अगस्त से लेके आज 5-6 सितंबर तक यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंतहाई आफतज़दा माहौल बना हुआ है, हर तरफ पानी पानी है। सबसे पहले तो इन लोगों के साथ ज्यादती ये की गई कि इनको डाटा सही बताया ही नहीं गया। अभी भी जो कल तक जो डाटा बता रहे थे हेड सुलेमानकी से 1,24,000 1,25,000 क्यूसेक जो है वो इसका इखराज हो रहा है, लेकिन हकीकत बरक्स है इसके। अभी भी तकरीबन जो रिपोर्ट्स है 2.5 लाख के राउंड अबाउट आ रही हैं। हेड सुलेमानकी से जो पानी का इखराज है वो 2.5 लाख क्यूसेक के राउंड अबाउट जो है वो आज भी चल रहा है। इसके साथ साथ हम बैनी यहाँ पे मौजूद है, और अगर ज़रिए इंतजामिया की बात करें तो ज़रिए इंतजामिया की जो कारकर्दगी है वो बिल्कुल जीरो है। अगर सीएम पंजाब का इनिशिएटिव देखा जाए, सीएम पंजाब का आवाम के साथ दर्द देखा जाए, तो लाखों रुपए, करोड़ों रुपए जो आफतज़दा सैलाब से मुतासर लोग हैं इनके ऊपर खर्च किया जा रहा है, लेकिन यहां तक सिर्फ और सिर्फ फोटो सेशन हो रही है। इन आवाम तक एक टाइम का जो खाना है वो भी नहीं मिल रहा। रियासत मां जैसी होती है, लेकिन यहाँ पे रियासत मां जैसा किरदार तो अदा कर रही है, लेकिन यहाँ पे ज़रिए इंतजामिया की जो कारकर्दगी है वो बिल्कुल सिफर है। जिस तरह आप मेरे साथ ये माहौल देख रहे हैं, घरों में पानी दाखिल हो चुका है, लोग यहाँ पर मौजूद हैं, खाने का बिल्कुल इंतजाम नहीं है, साफ पानी का जो इंतजाम नहीं है, यहाँ पे मेडिकल जो कैंप है वो मौजूद नहीं है। यकीनन ये इंतजामिया के मुंह पे एक जोरदार तमांचा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे रियासत को चाहिए किस चीज का एक्शन ले। जो लाखों करोड़ों रुपए की शाम को दरखास्तें जा रही हैं, उन दरखास्तों के ऊपर अमल दरामद भी होना चाहिए, इनका जो हक है वो इनको मिलना चाहिए। मेरे साथ यहाँ पे जो यहाँ पे रहने वाले लोग मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि वो यहाँ जो हालात है वो किस तरह है। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम जी। हमारे नाज़रीन को बताएं कि क्या हालात है यहाँ पे, आपके साथ ज़रिए इंतजामिया की जानिब से क्या क्या तावन किया जा रहा है, क्या क्या चीजें आपको मिल रही है? रेस्क्यू किया जा रहा है सानू, बाकी खाना साडे दोस्त बिरा भेज रहे हैं, कई शहजाद भाई आसफ और बिरादरी के लोग भेज रहे हैं। कोई हुकूमत का इत्थे कोई खाना साडे में नहीं पहुंच रहा, कोई चारा नहीं पहुंच रहा। बाकाया पानी तुसीं देख रहे हैं, मेडिकल कैंप मौजूद, कह रहे हैं आज लावांगे सुबह ना, लेकिन हाली कोई सहूलत मुयसर जल्दी नहीं हुई। वादे वायदे हैं अगे अल्लाह फजल। एक वाहिद अदारा रेस्क्यू 112 है जो अपने फराइज ईमानदारी से दे रहा है। पहले यहाँ पे एक बोट थी, फिर उसको जिला बहावल नगर में 2 कर दिया गया। अब जिला उकाड़ा से जो 2 बोट्स और अरेंज करके लोगों को जो वहां पे जो है जी महफूज किया जा रहा है। मेरे साथ एक और भाई, उनसे बात करते हैं। जी बादशाह जी। कारपेट रोड है, उधर से देखते हैं तो वापस चले जाते हैं। कोई मेडिकल कैंप नहीं है, रेस्क्यू है जो हमें ले जा रही है, आ रही है। कोई गवर्नमेंट के कोई खाने का यहाँ बंदोबस्त नहीं है। अब हमारे घर भी अगर देख ले जाते, पूरे घर जो है हमारे पानी में डूबे हुए हैं। जी जी, आपको हम दिखाते हैं अभी जाकर। जी चलिए। वो इसके साथ साथ जो कैंप लगा हुआ है हससाड़ू में, उसके क्या हालात है? वहां से भी आपसे कोई राब्ता किया गया या नहीं किया गया? नहीं, ये हमारे साथ किसी ने राब्ता नहीं किया कैंप से। जानवरों का सैलज वगैरह या खाना अद्वियात वगैरह कुछ नहीं, जानवरों को कोई सैलज नहीं है, कोई चीज भी नहीं है। कैंप हमें तो पता भी नहीं है यहाँ कैंप लगा हुआ है। ये जो बैनी नूर मोहम्मद है, ये आबादी कितनी है? यहाँ पे कितने घर हैं और कितने लोग अभी भी मौजूद हैं? तकरीबन 70-80 घर हैं। 70-80 घर है यहाँ पे। और यहाँ पे कितने लोग हैं जो अभी भी मौजूद हैं? तकरीबन 20-25 घर वाले मौजूद हैं, जड़े थे बैठे पानी के बैठे। देख लें जी, असिस्टेंट कमिश्नर मिंचनाबाद साहब, तकरीबन 70 घर की यहाँ पे आबादी है, 25 से 30 लोग यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन यहाँ पे जो सहूलियात हैं वो जीरो के बराबर हैं। ना इन तक 2 टाइम का खाना पहुंचाया जा रहा है, ना इन तक साफ पानी पहुंचाया जा रहा है, और ना ही जो है वो मेडिकल टीम यहाँ पे भेजी गई है। लोग आते हैं, ये कारपेट रोड से जो है वो अपनी फोटो सेशन करते हैं। वहां पे जो लोग पानी तमाशाई बने हुए हैं, पानी देखने के लिए आते हैं, उनको खाना खिलाया जाता है, उनको एंजॉय करवा के उनको वापस भेज दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे जो सैलाब से मुतासिर लोग हैं, इनके जो है वो कोई नहीं इनके साथ किया जा रहा। तो मीडिया टीम या पहली टीम मीडिया टाइम पहुंची, और तो साढ़े को मीडिया भी नहीं पहुंची। जी जी, मैं पाकिस्तानी जो यहाँ पे हमारे मौजूदा जो इलाके साफी हैं उनसे भी गुजारिश करूंगा कि आप इन लोगों की जो आवाज बने। इसके साथ साथ आप मुझे बताएं कि कुछ सियासी पार्टी का नुमाइंदा आपके पास आया? पहले वक्त तक कोई नहीं पहुंचा। अगर कोई हाई स्कूल आ गया, हससाड़ू आ गया, तो सानू इलम नहीं है, साढ़े को नहीं पहुंचा। गवर्नमेंट के साथ साथ जो सियासी कारकुनान है उनकी भी जो है कारकर्दगी आप देख रहे हैं, भी नहीं आया, और कोई सियासी भी नहीं, अपोजिशन भी नहीं, कोई सियासी जैसे लीडर नहीं आया। मतलब सिर्फ और सिर्फ लोग खुदा के सारे यहाँ पे बैठे हैं। इनका जो चेहरा है वो कोई आसमान की तरफ है कि शायद कोई वहां से गायबी इमदाद आएगी, गायबी खाना आएगा, लेकिन यहाँ की जो इंतजामिया है वो लम्हा फिक्रिया। इससे आगे मेरे पास कोई अल्फाज नहीं, मैं कुछ नहीं कह सकता। जी।